पुकारो, अपने साथियों को पुकारो। पुकारो? हाँ, पुकारो। साथियों, मैं हिंदुस्तान का एक गरीब बेटा, एक कैदी हूं, जिसने शपथ अपने दादा ठाकुर की ली है कि वो इस गलीज शैतान का सर काट कर अपने सरजमीन पर ले जाएगा। और आज उस शपथ के नाम पर मेरे खून का एक एक कतरा मरते दम तक यही आवाज देगा, जय हिंद! जय हिंद! जय हिंद! जय